मॉम का एक स्टोरी है जहाँ पे मम्मी बात कर रहे थे पापा से और कैन आई से इट और बात कर रहे थे और अचानक पापा को फोन में मम्मी के खराटे सुनाई दिए तो नहीं नहीं मैं देखिए क्या हुआ था. आई वॉज वर्किंग फॉर अ अच्छा वेरी लॉन्ग टाइम, पूरा रात भर शूटिंग थी. सो आई थिंक आई वॉज टू टायर्ड. सो प्यार भरी बातें भी एक सर्टन लिमिट तक अच्छा लगता है ना. उसके बाद गया तो यू फील वेरी बोरिंग.